आउज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम व्यूवर्स, मैं आपका दोस्त मोहम्मद अतीक आज आपके लिए एक अदद पैकेज लेकर आया हूँ। CG125 का 2,40,000 वाले होंडे को आप कैसे न्यू लुक दे सकते हैं सिर्फ और सिर्फ 19,000 रुपये में। आए आपको चीज़ों की क्वालिटी दिखाते हैं और क्या मटेरियल हम इसके अंदर दे रहे हैं। आज सबसे पहले एक अदद टैंक फ्यूल होगा, 3 किलो 100 ग्राम वजन है, जेनवन टैंकी जितना वेट होगा। VIP क्वालिटी के A+ वाले स्टिकर लगे हुए हैं जेनवन के। स्टिकर का कलर फेड हो जाए, कलर फीका पड़ जाए, काबिले वापसी होगी। 1 साल की जोड़ से लीक की गारंटी है टैंकी की। और इसके साथ जो टापे हैं फुल फ्लेक्सिबल, ये चेक करें क्वालिटी, फुल नरम वाले फ्लेक्सिबल वाले इसके अंदर हम टापे देने जा रहे हैं। और इसके साथ जो मेटल के कान है ये चेक कर लें, मेटल के कान की जोड़ी है। और इसके बाद जो सलेंसर है एटलस होंडा का ओरिजिनल KYH का ओरिजिनल सलेंसर दे दिया हमने, क्रोम वाला। कोई B पेयर कोई C पेयर नहीं होगा। ये भी इसी पैकेज में देने जा रहे हैं 19,000 वाले। और ये एक अदद सीट है, ये नरम फोम वाली सीट है, मेटल का पतरा है, आर्गन गैस वेल्डिंग हुई हुई है, सिल्वर की रिबें लगी हुई हैं, 6 महीने की फोम पतरे की गारंटी होगी। ठीक हो गया। और इसके साथ ये मेटल का चैन कवर है, एटलस होंडा का ओरिजिनल चैन कवर होगा। और ये एक अदद फुटबार की रपटे हैं, ये चेक करें आप क्वालिटी, अच्छी क्वालिटी में फुटबार की रपटे हैं। उसके बाद ये बैक फुटरस हैं अच्छी क्वालिटी के अंदर। और ये हैंडल की मुठियाँ हैं। ये ग्रिप सेट आ गया 125 का अच्छी क्वालिटी में, ये आप चेक कर सकते हैं। ISH या A1 क्वालिटी का इस्तेमाल करते हैं हम। और इसके बाद ये 3 पीस किट जो है इसके अंदर हैंडल लॉक, टैंकी ढक्कन, मीटर स्विच, क्रोन लिफान की देंगे, लोकल नहीं होगी। ठीक हो गया। और ये एक अदद होंडा का फ्रंट मोनोग्राम, गोल्डन चाहिए होगा गोल्डन मिलेगा। और इसके बाद इसके अंदर ये चेक करें, नरम इशारे हैं, फुल फ्लेक्सिबल वाले, बैकलाइट की ब्रैकेट है मरगार्ड की। ठीक हो गया। और इसके साथ हम देने जा रहे हैं मीटर, 0 मीटर, 5,000 किलोमीटर की हमारी गारंटी होगी मीटर की। मीटर लीड लगा हुआ है, ये चेक कर लें इसकी क्वालिटी। और इसके बाद ये बैकलाइट है स्पेशल वाली, ये चेक करें इसकी क्वालिटी, चेक कर लें, आपको फिनिशिंग नज़र आ रही होगी। ये इसके अंदर हेडलाइट है स्पेशल वाली, क्रैलक के शीशे वाली है, रोशनी के आगे जाला है तो काबिले वापसी है। और ये एक अदद मरगार्ड की जोड़ी हम देने जा रहे हैं। ये चेक करें, एटलस होंडा का ओरिजिनल पिछला मरगार्ड, एटलस होंडा का फ्रंट ओरिजिनल। ये बारकोड आप चेक कर सकते हैं, बारकोड लगा हुआ होता है। ठीक है, ओरिजिनल होंगे, क्रोम की हमारी गारंटी होगी। ये सारा का सारा पैकेज आपको मिलने जा रहा है सिर्फ और सिर्फ 19,000 रुपये में। कहाँ से? इजाज ट्रेडर्स, बिलालगंज, लाहौर से। अगर किसी भाई को सिर्फ टैंकी टापों का मुकम्मल सेट चाहिए होगा 4,000 रुपये का अलहदा से मिल जाएगा। सैलेंसर लेना है जेनवन एटलस होंडा का 3500 का मिल जाएगा। जिस भाई ने सेनकाई का लेना होगा 2011 मॉडल का, वो भी इसी पैकेज में बगैर इजाफी पैसों के दे देंगे। और ये वाला लेना होगा, ये सेनकाई 3500 में मिल जाएगा। सीट अलहदा से लेनी है तो 2500 की मिल जाएगी। चैन कवर अलहदा से लेना है 850 रुपये का। पिछले फुटरस लेने हैं तो 250 रुपये के मिल जाएंगे। फुटबार की रपटें 150 रुपये की। 3 पीस किट क्रोन लिफान की 1150 रुपये। फ्रंट मोनोग्राम अलहदा से लेना है तो 150 रुपये। और ये हैंडल की मुठियाँ 150 रुपये। ग्रिप सेट 1100। ये चारों इशारे अलहदा से लेने हैं, ये आपको अलहदा से 550 के मिल जाएंगे। इसके अलावा भी हमारे पास फर्स्ट कॉपी वाले होते हैं, 1100 के मिल जाएंगे। और उसके बाद ये मीटर अलहदा से लेना होगा तो ये आपको अलहदा से 1250 का मिल जाएगा। ये बैकलाइट है 350 रुपये की, अलहदा से मिल जाएगी। लोकल वाली लेनी है तो 200 रुपये की मिल जाएगी, हमने लोकल नहीं डाली हुई इसमें। हेडलाइट स्पेशल वाली लेनी है तो 450 रुपये की है 125 की। और ये मरगार्ड की जोड़ी किसी भाई ने अलहदा से लेनी हो तो 2900 रुपये की अलहदा से मिल जाएगी। ठीक हो गया। आपको सिंगल पीस के प्राइस भी बता दिए हैं। आना कहाँ पे है आपने, ये हमारी दुकान की लोकेशन है, ये बिल्कुल सामने काका पान वाले की दुकान है बिलालगंज मार्केट में, उसके बिल्कुल सामने हमारी दुकान है। ये दुकान का बोर्ड लगा हुआ है, ये आप देख लें, इजाज ट्रेडर्स के नाम से। कॉन्टैक्ट नंबर मेरा 0324 940 8132। और ये सोने वाले गेट का चौक है, आपने इसके बिल्कुल करीब ही इजाज ट्रेडर्स के नाम से हमारी दुकान है। एक ब्रांच हमारी, इससे 4-5 दुकानें छोड़ के आगे भी है बड़ी वाली, तो आप वहाँ पे भी आ सकते हैं। अच्छा व्यूवर्स, इस डील को लेने के लिए आपको फिजिकली हमारी दुकान पे आना पड़ेगा, कैश ऑन डिलीवरी हमारी नहीं है। जो भाई ये पैकेज हमसे बाय करना चाहते हैं तो हमारी दुकान पे आएँ और आकर ले लें।
अगर कोई कस्टमर हमसे फिर भी ये पैकेज मंगवाना चाहता है तो उसको ऑनलाइन अगर हमें हमारे बैंक अकाउंट में पैसे लगवा देगा तो हम उसको ये अपनी जिम्मेदारी के साथ माल बिल्टी करवा देंगे। बिल्टी खर्चा भी कस्टमर पे करता है। इसी के साथ इजाजत दे, मैं आपका दोस्त मोहम्मद अतीक। अस्सलाम वालेकुम।